हर कुछ खाता है। देखिए कैसे खा रहा है, उसके मॉडल को देखिए कैसे खा रहा है। मिट्टू को सब कुछ दिया जाता है खाने को यार है। ये कोई एकदम गौर से देखिए मिट्टू को, देखिए कितना नादान लग रहा है पर खा रहा है कितनी दूर से। इसका प्रिय भोजन है फल। बादाम खाता है ये मिट्टू, सारा खा लेता है। कभी कभी गंदी चीज़ें भी खाता है, जैसे आलू खाता है और टमाटर खाता है वो। कभी कभी पकी हुई सब्जियां और करेला भी खाता है मिट्टू। एक दिन क्या बोलते हैं, बिल्ली खा गया